हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल जिंगल बेल्स। फ्रेंड्स, जैसे ही सर्दी का मौसम आता है, ख़ास करके छोटे बच्चों में सर्दी, खांसी और ज़ुकाम की प्रॉब्लम हो जाती है और ये प्रॉब्लम कॉन्टीन्यूसली पूरी सर्दी बनी रहती है। ऐसे में बार बार बाहर की दवाइयाँ देने से बच्चों का इम्यून सिस्टम वीक होता है और उनको सर्दी खांसी से लड़ने की जो क्षमता होती है वो भी कम हो जाती है। और इसके साथ इन दवाओं के कुछ साइड इफ़ेक्ट्स भी होते हैं, जैसे कि बच्चों को ज़्यादा नींद आना, चक्कर आना वगैरह हो सकते हैं। बच्चों को अगर बार बार सर्दी खांसी की प्रॉब्लम होती है तो ऐसे में बाहर की दवाओं से अच्छा है कि आप घर में ही अवेलेबल चीज़ों से होम मेड रेमेडी बच्चे को दें, जिसके कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होते और ये बहुत ही ज़्यादा असरदार होती है। फ्रेंड्स, आज मैं एक ऐसी ही बहुत ही सिंपल और इफ़ेक्टिव रेमेडी आपके साथ शेयर कर रही हूँ जो कि आप 6 महीने के बच्चे से लेकर के किसी भी उम्र तक के बच्चे को दे सकते हैं। इससे उनको कफ, खांसी और नज़ले से होने वाले जो रेशे बनते हैं गले में और छाती में, उनसे बहुत ही आराम मिलेगा और 1 से 2 दिन के अंदर ही उनकी खांसी बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी और साथ ही ज़ुकाम में भी उनको काफ़ी आराम मिलेगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मेरी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो नीचे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को प्रेस करके आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। साथ ही बेल आइकॉन पे ज़रूर क्लिक करिएगा, इससे मेरी आगे की वीडियोस का रेगुलर मैसेज आप तक पहुंचता रहेगा। फ्रेंड्स, इस रेमेडी को तैयार करने के लिए सबसे पहले एक बर्तन में आपको कुछ अदरक के पीसेस लेने हैं। ये मैंने 1 से 1.5 इंच अदरक का टुकड़ा ले लिया है। अब इसको छोटे छोटे पीसेस में कट कर लीजिए और इसे बर्तन में डाल दीजिए। अदरक में काफ़ी एंटीबैक्टीरियल और एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं जो कि सर्दी, खांसी और बैक्टीरिया से लड़ने में मदद करते हैं। अदरक से आपको खांसी, गले में खराश और ज़ुकाम की प्रॉब्लम बहुत ही जल्दी दूर हो जाती है। फ्रेंड्स, उसके बाद हम लेंगे 2 छोटे टुकड़े दालचीनी के। फ्रेंड्स, दालचीनी एंटीबायोटिक और एंटी इन्फ्लेमेटरी होती है जो कि शरीर के इम्यून सिस्टम को बढ़ाती है और बीमारियों से लड़ने में हमें मदद करती है। फ्रेंड्स, इससे सर्दी, खांसी, गले में खराश और कफ की प्रॉब्लम तुरंत ही सॉल्व हो जाती है और दालचीनी खाने से ज़ुकाम में बहुत ही ज़्यादा आराम मिलता है। उसके बाद आप इसमें 1 कप पानी डाल दीजिए और अब हम इसको थोड़ी देर तक गैस पर पकाएंगे। फ्रेंड्स, आपको इसे तब तक बॉईल करना है जब तक ये 1 कप पानी बॉईल हो करके आधा कप रह जाएगा। उसके बाद हम गैस को ऑफ कर देंगे और इस पानी को ठंडा करके स्टोर कर लेंगे। अब इस पानी में 1 चम्मच शहद डालेंगे और इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। शहद खाना गले के लिए बहुत ही अच्छा रहता है और विंटर्स में शहद गले को बहुत ही ज़्यादा आराम देती है और इससे फ्रेंड्स, अब मैं आपको बता देती हूँ कि आपको बच्चे को ये किस तरह से देना है। आपको इस पानी को हल्का गुनगुना बच्चे को देना है और दिन में 2 से 3 बार आप 1-1, 2-2 चम्मच करके बच्चे को पिला सकते हैं। इससे बच्चे की खांसी, कफ, जुकाम की प्रॉब्लम 1 से 2 दिनों में ही सॉल्व हो जाएगी और बिना दवाई के ही उसको सर्दी, खांसी, गले में खराश, बलगम जैसी सभी प्रॉब्लम्स खत्म हो जाएंगी। ये बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव रेमेडी है बच्चों के लिए और पूरी सर्दी आप इसे बच्चों को डेली दे सकती हैं। इससे उन्हें सर्दी, खांसी की प्रॉब्लम पूरी सर्दी में नहीं होगी और इससे उनका इम्यून सिस्टम भी स्ट्रॉन्ग होता है और बार बार उनको सर्दी, खांसी जैसी प्रॉब्लम फेस नहीं करनी पड़ती। ये रेमेडी पूरी तरह से हर्बल है और इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। फ्रेंड्स, अगर इस रेमेडी के रिगार्डिंग आपके कोई क्वेश्चंस या कोई क्वेरी हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिख करके मुझसे पूछ सकते हैं। मैं आपके सभी सवालों का जवाब देने की पूरी कोशिश करूंगी। इसके अलावा बच्चों की हेल्थ से जुड़ी और भी वीडियोस आप मेरे चैनल पर देख सकते हैं। अगर आपको आज की मेरी वीडियो पसंद आई है तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि और भी लोग इसका बेनिफिट ले सकें। मैं फिर से आपसे न्यू वीडियो के साथ मिलती हूँ, तब तक के लिए बाय बाय।